रामा पुलक बाटिका बाग बन सुख सुबिहांग बिहार। माली सुमन स्नेह जल सिंचत लोचन चारु। लखन श्री रामचंद्र की जय। कथा में जो रोमांच होता है वही वाटिका बाग और वन है, और जो सुख होता है वही सुंदर पक्षियों का विहार है। निर्मल मन ही माली है जो प्रेम रूपी जल से सुंदर नेत्रों द्वारा उनको सींचता है। जी गावहीं यह चरित संहारे, तई यही ताल चतुर रखवारे। सदा सुनहि सादर नर नारी, तई सुबह सुर बर मानस अधिकारी। जो लोग इस चरित्र को सावधानी से गाते हैं वे ही इस तालाब के चतुर रखवाले हैं, और जो स्त्री पुरुष सदा आदर पूर्वक इसे सुनते हैं वे ही इस सुंदर मानस के अधिकारी उत्तम देवता हैं। अति खल जे विषय बग का गायहि, सर निकट न जाहि अभागा। शंबुक भी के सिवार समाना, यहाँ न विषय कथा रस नाना। जो अति दुष्ट और विषयी हैं वे अभागे बगुले और कौवे हैं, जो इस सरोवर के समीप नहीं जाते, क्योंकि यहाँ घोंगे मेढक और सेवार के समान विषय रस की नाना कथाएं नहीं हैं। तही कारण आवत ही हारे, कामी का के बला के बेचारे। आवत यहीं सरे अति कठिनाई, राम कृपा बिन आए न जाई। इसी कारण बेचारे कौवे और बगुले विषयी लोग यहाँ आते हुए हृदय में हार मान जाते हैं, क्योंकि इस सरोवर तक आने में कठिनाइयाँ बहुत हैं। श्री रामचंद्र जी की कृपा के बिना यहाँ आया नहीं जाता। कठिन को संग सपांध कराला, तिनके बचन बाघे हरि ब्याला। ग्रह कारज नाना जंजाला, ते अति दुर्गम शैल विशाला। घोर कुसंग ही भयानक बुरा रास्ता है, उन कुसंगियों के बचन ही बाघ सिंह और सांप हैं। घर के कामकाज और गृहस्थी के भांति भांति के जंजाल ही अत्यंत दुर्गम बड़े बड़े पहाड़ हैं। बन बाहो बेसम मोह मद माना, नंदी को तर्क भयंकर नाना। मोह मद और मान ही बहुत से बड़े बीहड़ बन हैं, और नाना प्रकार के कुतर्क ही भयानक नदियां हैं। जे श्रद्धा संबल रहत नहीं संतन कर साथ, ने कहो मानस अगम अति, जे नहीं न प्रिय रघुनाथ। जिनके पास श्रद्धा रूपी राह खर्च नहीं है और संतों का साथ नहीं है, और जिनको श्री रघुनाथ जी प्रिय नहीं है, उनके लिए यह मानस अत्यंत ही अगम है। जो करी काष्ट जाए पुन कोई, जात ही नींद जुड़ाई होई। जड़ता जाड़ बेसम और लागा, गायो नमा जन पाओ अभागा। यदि कोई मनुष्य कष्ट उठाकर वहां तक पहुंच भी जाए तो वहां जाते ही उसे नींद रूपी जूड़ी आ जाती है। हृदय में मूर्खता रूपी बड़ा कड़ा जाड़ा लगने लगता है, जिससे वहां जाकर भी वह भागा स्नान नहीं कर पाता। करी न जाए शर्मा जन बाना, फिर आवै समेत अभिमाना। जो बहुर को पूछन आवा, सर निंदा करता ही बुझावा। उससे उस सरोवर में स्नान और उसका जलपान तो किया नहीं जाता, वह अपमान सहित लौट आता है। फिर यदि कोई उससे पूछने आता है तो वह सरोवर की निंदा करके उसे समझाता है। श्री राम सकल विघ्न व्यापहि नहीं तेहि, राम सुकृपा बिलो कहीं जेहि। सोई सादर सर मार्जन करहि, महाघोर त्रयताप न जरहि। ये सारे विघ्न उसको नहीं व्यापते। जिसे श्री राम जी सुंदर कृपा की दृष्टि से देखते हैं वही आदर पूर्वक इस सरोवर में स्नान करता है, और महान भयानक त्रिताप से आध्यात्मिक आधिदेविक आदि भौतिक तापों से नहीं जलता।
ते नर यह सर तजहि न काऊ, जिनके राम चरण भल भाऊ। जो नहाय चाहे यही सर भाई, सो सतसंग करौ मन लाई। जिनके मन में श्री रामचंद्र जी के चरणों में सुंदर प्रेम है, वे सरोवर को कभी नहीं छोड़ते। हे भाई, जो इस सरोवर में स्नान करना चाहे वह मन लगाकर सत्संग करे। असमानस मानस चख चाही, भय कवि बोध विमल अवगाही। भयो हृदय आनंद उछाहु, उमग्यो प्रेम प्रमोद प्रवाहु। ऐसे मानस सरोवर को हृदय के नेत्रों के से देख कर और उसमें गोता लगाकर कवि की बुद्धि निर्मल हो गई। हृदय में आनंद और उत्साह भर गया और प्रेम तथा आनंद का प्रवाह उमड़ आया। चली सुभग कविता सरितासु, राम विमल जस जल भरितासु। सरजू नाम समांगल मूला, लोक वेद मत मंजुल कूला। उससे वह सुंदर कविता रूपी नदी बह निकली, जिसमें श्री राम जी का निर्मल यश रूपी जल भरा है। इसका नाम सरयू है, जो संपूर्ण सुंदर मंगलों की जड़ है। लोकमत और वेद मत इसके दो सुंदर किनारे हैं। नदी पुनीत सुमानस नंदन, कलिमल तृण तरु फूल निकंदनी। यह सुंदर मानस सरोवर की कन्या सरयू नदी बड़ी पवित्र है और कलयुग के छोटे बड़े पाप रूपी तिनकों और वृक्षों को जड़ से उखाड़ फेंकने वाली है। श्रोता त्रिविध समाज पुर, ग्राम नगर दुहिकूल। संत सभा अनुपम अवध, सकल सुमंगल मूल। लखन श्री रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय।